सी चीज अभी मैं ला के दिखाता हूं, तब तक आप बासम के से बातें करें। तो गाइस अभी वहाज ला रहा है कुछ कमाल गाइस। ओए भाई साहब गाइस, अबे ये क्या आ गया गाइस? तो भाई बहुत बोरी है। तो गाइस ये क्या आ गया? समझ नहीं आ रहा। मैं कटर लाया, 1 मिनट गाइस। ये नया पार्सल आया है वहाज गेमिंग के, वहाज पार्टी के घर। पता नहीं क्या है, लेट्स सी। अभी वहाज कटर ला रहा है। तो गाइस अभी हमारे पास सीजर है, सीजर से कट करेंगे। वे मैं करता हूँ, ये करेंगे ये पे वो गाना दैट्स तो है गाइस। कुछ तो है, कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ तो गड़बड़ है। लोटा तो गाइस कुछ तो कमाल लगा है। फॉलो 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 ले बैठो। तो गाइस ये अभी आपको दिखाना है। तो गाइस अभी हम इसको ओपन करते हैं। गाइस ये तो बहुत भारी है, बहुत भारी है यार। एक ऐसे में गाइस ये कीबोर्ड ओवर स्क्रीन नहीं कर रहा। तो गाइस इन्होंने हमें साथ दिया है। थैंक यू फॉर योर परचेजिंग। ओ भाई ये ओ भाई साहब ये लटकाने वाली चीज है। पंचिंग बैग और प्लस पंचिंग ग्लव्स। तो खोलेंगे किस तरह? एक कंपनी इसकी है गाइस, एवर लास्ट। वेट आई विल ओपन इट। यार ये आए सॉरी गाइस, कटर नहीं मिल रहा। मैं कटर से काट दूंगा। हां सोई है मुझे तो मिल रहा। तो गाइस ये हमारा पंचिंग बैग डुम डुम वाला आएंगे मेरे हाथों में, पैरों में। यार ये क्या है? और हैक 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 हैक। तो गाइस ये देखिए पंचिंग ग्लव आपका पूरा आ रहा है। ओए सॉरी सॉरी गाइस, आप तो सॉरी, गलती हो गई। तो गाइस अच्छा गाइस मुझे लगा बच्चा वाला होगा, निकला बड़ा वाला। माशाल्लाह अल्लाह जिंदगी दे। आपको तस्वीर दिखाऊंगा नीचे। तो गाइस इन्होंने किया है। तो गाइस तो अब गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।